नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब के आज के इस वीडियो में हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर जुल्फ़िकार मुर्तज़ा। तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। थैंक यू। डॉक्टर साहब, अगर हम जाने की बहुत बार माता पिता की कंप्लेन होती है कि उनके नवजात बच्चों से जो है घरघराहट की आवाज़ आती है, इसका कारण क्या हो सकता है? ये तो बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, हर बच्चे में ये 90% बच्चे में हमने देखा है ये बच्चे के घबराहट का प्रॉब्लम लेकर आते हैं। एक्चुअली क्या, न्यूबॉर्न बच्चे का जो होता है नेज़ल कैविटी जो होता है, जिसमें नाक की कैविटी होती है बहुत पतली होती है, उसमें अगर कोई भी म्यूकस जाकर, अगर अभी जैसे अभी ठंड का टाइम है तो ड्राईनेस बहुत है, तो उसमें जाकर सूख जाएगा तो वो क्या करता है, ब्लॉकेज कर देता है। जैसे एक बांसुरी आप देखे होंगे, बांसुरी के अगर बांसुरी पर हमने कोई बजा किसी छेद को बंद कर देते हैं तो उसमें विस्लिंग टाइप का साउंड, यानी कि छोटा छेद से साउंड आता है, आगे आके साउंड आता है। उसी तरह से इसमें भी विस्लिंग टाइप का साउंड, नेज़ल ब्लॉकेज रहेगा तो विस्लिंग टाइप का साउंड आएगा। अगर उससे नीचे चल जाता है, आपको गले में अगर आ गया, जैसे फैरिंक्स में अगर म्यूकस वो जाकर ब्लॉकेज कर देता है तो उसमें बच्चे में गार्गलिंग साउंड आता है। जैसे हम लोग गार्गल करते हैं तो गार्गलिंग टाइप का साउंड आएगा। उससे भी हम नीचे आ गया, बच्चे को अगर साउंड बॉक्स जिसको बोलते हैं, जिसको लैरिंक्स बोलते हैं, तो लैरिंक्स में बच्चे को अगर जाकर ब्लॉकेज करेगा तो उसमें बच्चे का होर्सनेस ऑफ वॉइस, मुझे भारी भारी आवाज़ आने लगेगी, बच्चे को घबराहट टाइप का भारी भारी आवाज़ आएगी। वहाँ से आप चलिए ट्रैकिया से नीचे आप बच जाता है, दो आपका आ जाता है ब्रोंकस, तो वहाँ जाके ब्लॉकेज कर देगा बच्चे को। तो आप कभी कभी देखेंगे बच्चे को वाइब्रेशन टाइप का फील होता है, तो वाइब्रेशन फील होता है बहुत ज़्यादा, तो वहाँ पर ब्लॉकेज करेगा तो वाइब्रेशन टाइप का फील होने लगेगा। उससे नीचे आ गई तो आपको ब्रोंकियोल्स या आपको एल्वियोलाई, वहाँ पर आपको बच्चे को अगर म्यूकस यही जाकर जो आपका, जिसको लोग कफ बोलते हैं, तो जो म्यूकस जाकर ब्लॉकेज कर देगा तो उसमें भी जाकर ये आपको उसमें विस्लिंग टाइप का, सीटी टाइप का आवाज़ आती है। अगर बच्चे को अगर नेज़ल ब्लॉकेज सिर्फ होता है बच्चे को, और नेज़ल और कोई प्रॉब्लम नहीं है, सांस लेने में दिक्कत नहीं आ रही है, या सांस खींच के नहीं ले रहे हैं बच्चे, या बच्चे को सांस या पसली नहीं चल रही है, तो कुछ नहीं, नेज़ल जो सलाइन नेज़ल ड्रॉप आता है उसमें आप दोनों नाक में दिन भर में हर 2-2 घंटे या 4-4 घंटे पर डाल सकते हैं। इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, और या कभी कभी कंधे पर लीजिएगा, या बर्पिंग कंधे पर लेने से भी ठीक हो जाता है, तो कोई प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, तो इससे भी ठीक हो जाता है। तो इसका कोई इलाज भी कराने की ज़रूरत है? अगर इसके अलावा, अगर बच्चे को घबराहट के अलावा बच्चे का सांस लेने में बहुत ज़्यादा तेज़ चल रही है, या जैसे हमने बताया फीवर आ रहा है, या बहुत ज़्यादा पसली चल रही है, तो उस समय आपको वहाँ पर जो आपके कंसर्निंग जो वहाँ पर डॉक्टर पेडिट्रिशियन है उनसे तुरंत जाकर मिलें। इसकी सिर्फ नेज़ल ब्लॉकेज अगर समझ के हमेशा इसको ये नज़रअंदाज नहीं करें, इसको जाकर तुरंत डॉक्टर से मिलना है आपको। जब तक डॉक्टर, क्योंकि जब तक आपको स्टेथोल जब तक डॉक्टर नहीं लगाएंगे तब तक पता चलता नहीं है कि चेस्ट में किस टाइप का साउंड आ रहा है। तो क्या ये सांस से संबंधित की भी कोई समस्या हो सकती है? न्यू बॉर्न बेबी में तो एक कंडीशन आता है लैरिंगोमलेसिया, ठीक है। तो लैरिंगोमलेसिया में क्या होता है कि बच्चे का लैरिंग्स जो होता है तो डेवलप नहीं होता, फाइबर हो जाता है, काटिलेज हो जाता है, ठीक है, तो डेवलप करता है। तो वो जैसे इसमें बच्चे का भी घबराहट कभी कभी गिराता है, उसमें क्या होगा, बच्चे का यहाँ पर सांस, यहाँ पर गड्ढा बनने लगता है, बच्चे यहाँ पर गड्ढे बनने लगते हैं, जब सांस लेगा तो गड्ढा टाइप का आएगा। उसमें क्या है, बच्चे को आप कंधा पर लेंगे या बच्चे को उल्टा कर देंगे तो वो बच्चा वो घबराहट कम हो जाता है। तो इसका एक लैरिंगोमलेसिया, उसके साथ लैरिंगोमलेसिया जैसे बच्चा डेवलप, जैसे बच्चा बड़ा होगा, ये अपने आप 90 to 95% अपने आप 1 से 1.5 साल में ठीक हो जाता है। अगर इसके साथ साथ और भी कुछ प्रॉब्लम बच्चे को हो रही है, दूध नहीं पी पा रहा है बच्चा, सांस लेने में दिक्कत है, दूध नहीं पी पा रहा है, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन है, या बहुत ज़्यादा सांस तेज़ चल रही है, या नीलापन पड़ रहा है, तो तुरंत डॉक्टर से जाकर मिलना है। तो शुक्रिया डॉक्टर साहब जो आपने जानकारी दी है इस विषय में कि बच्चे के घरघराहट की आवाज़ क्या है, कारण हो सकता है आवाज़ आने का, तो उसका बचाव क्या है। तमाम जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। तो आप डॉक्टर जुल्फ़िकार मुर्तज़ा जी को सुन रहे थे, जिन्होंने पूरी जानकारी हमारे साथ साझा की है कि अगर बच्चों की से अगर घर की आवाज़ आ रही है तो इसका कारण क्या हो सकता है, इसे बचाव कैसे किया जा सकता है। तमाम जानकारी आपको कैसे लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेसबुक पेज को लाइक कर ले। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।